देखो भाई लोग, आज मैं तुम्हें दिखाने वाला हूं दुनिया का सबसे बड़ा बर्फ का टुकड़ा। अरे, एक मजेदार बात सुनो। 1887 में अमेरिका के मोंटाना में एक जगह है, फोर्ट कियोग। वहां 15 इंच बड़ा बर्फ का टुकड़ा गिरा था। जी हां, 15 इंच। बर्फ के टुकड़े तो छोटे छोटे होते हैं ना, पर यह तो बड़ा धांसू था। सोचो जरा, इतना बड़ा बर्फ का टुकड़ा देखकर कैसा लगा होगा, वो भी बर्फानी तूफान के बीच। भाई, ये टुकड़ा तो एकदम हटके था, इतिहास में जगह बना ली इसने। तो दोस्तों, अगली बार जब बर्फ देखो तो इस बड़े वाले को याद करना और अपने दोस्तों को भी बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना।